Hello. Before starting my session, I would like to quote a very famous quotation, you may say, wording. A good listener is not popular everywhere, but after a while, he knows something. So clapping for yourself. अलाह जीअ नालो तीअं मूं वॾो आसरो अलाह जीअ नालो तीअं मूं वॾो आसरो ख़ालिक तुंहिंजी खांद जो परवो पान न को आहे नालो रब संदो आहे रहियो आहे रूह में इट्स माई प्राउड प्रिविलेज टू मॉडरेट दिस वेरी इंपॉर्टेंट सेशन वेयर फोर रिनाउंड स्कॉलर्स एंड इंटेलेक्चुअल्स ऑफ द पाकिस्तान आर गोइंग टू प्रेजेंट देयर पेपर्स And the topics are the relevance of Shah Latif in the modern age by Mr. Imdad Hussaini. I would like to call the guest, Mr. Imdad Hussaini, please come forward and take your seat. Let me please. Speaker today is Dr. Fatima Hassan. She will talk about Allah Iqbal and Qasam. Now, I would like to request Madam Shabnam Gul. She is going to present her paper on comparative study of William Blake and Shah Abdullah. Last but not least, Mr. Akhtar Dargahi, who is going to present his paper on a very unique topic, that is, uniqueness of the why of Shah Abdullah Latif Bhittai. So as it's an international Latif festival, and being a learner, being a Talib-e-Ilm, and fond of the poetry of Shah Abdullah Latif Bhittai, so please allow me to recite two or three, you know, share of Shah Abdullah Latif Bhittai. And if I make mistake of pronunciation, especially I would request Dr. Fahmida, please forgive me. Ut kirt wara ketra kirt kabo ko Ut kirt wara ketra kirt kabo ko Jeke bando kam kare se sabho hi do Tu paras sa lo je sangeet son the Hello. The format of program is there are four speakers. Every speaker has been given 10 minutes to present their paper. And before starting the session, I would like to just give you, you know, small introduction of the speakers. The first introduction is Mr. Akhtar Dargahi. Mr. Akhtar Dargahi is a poet, writer, researcher, museologist. His field is literature and research. He is author of 12 books. He has attended various international and national conferences and research papers. He has received various awards and certificates. He is secretary, Bethel Memorial Committee. He has done MA in Sindhi and MS Economics and working as an AVP in ZTBL. So please, I would like to call to represent your paper, Mr. Akhtar Dargahi. You are requested to come forward and give your opinion. वॾी महिरबानी मुंहिंजो मकालो या जेका ॻाल्हि ॿोल थींदी हिन सेशन में उहा बुनियादी तौर ते शाह लतीफ़ जे
राग के हवाले से है वह भी खास उनकी सिंफा वाई चाई साई वट सिंधी अदब में एक ही वक्त शेरी सिंफ भी है तो सागे राग की सिंफ भी है शाह लतीफ एक ही वक्त चवं तो अजीम फिलासफर भी हो आला पैं शायर भी हो मुफक्कर भी हो पर जो एको पास अड़ो है तो वह तमाम वो मौसीकार हुए मौसीकी वाला पास है उनते कुछ भी लिखो वो है मां समझा तो उनकी शायरी है उनकी फिलासफी है उनके अगर उनके राग जो पास ढक भी गाल राग या म्यूजिक या इवन तसव यो किताब में नो मिले अस थ्योरी के हवाले से कुछ हासिल कर सकूँ पर बिन्हीं शह जो तालुक प्रैक्टिकल से है इन कर भी तुम शाह के राग के इन जो कि गाल बोल में न समझा सकस बिल्कुल ही प्रैक्टिकल शे है मौसीकी जो तालुक साजन से है आलापन से है सुरन से है जो महसूस करा सकन था जे प्रैक्टिकल से एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट से तजुर्बे से उनके महसूस कर सके तो पर उनके ये बयान न तो कर सके बड़ा कोशिश कभी शाह साई जो शाहती भिटाई जो मैं यहाँ गुजारिश क्या शाह लतीफ सूफी हो पंजे फिक्री हवाले से उनसा अलावा वो सिर्फ सूफी न हो सूफी का वदत वजूद ही हो सूफी वदत वजूद में फर्क है सूफी में वो बेसि क्लासेस शहूदी भी वजूदी भी इतने असा थी शाह लतीफ वदत वजूद ही हो पर सिर्फ वदत वजूद ही भी न हो उन तेरी वो इनकलाबी हो पर सिर्फ इनकलाबी तीन भी न हो उन अगत वही बागी हो शाह लतीफ की जो बगावत है वह उनकी शायरी में भी है वो बैसे शायर भी बागी शायर है उनकी फिलासफी भी बगावत है जो फिलासफर है तो भी बागी फिलासफर है जैसे शाह लतीफ मौसीकार है तदें भी बागी है मौसीकार की हैसियत में भी इनकलाबी है दिखो तो वह बहसियत मौसीकी शनास मौसीकी दाम या मौसीकार होजन के अग में जो भी म्यूजिक हुई सिंध में या बर सगीर में उन उन म्यूजिक का बगावत कई उन पी म्यूजिक दिनी पो राग दिनो जो बिल्कुल मुनफरद हो जो उनकी शायरी मुनफरद हुई जो उनका फिक्र मुनफरद हो ती उन राग भी मुनफरद हो पूरा मकालो है इन मौजूद टाइम एतो है जो इन मकाले के पूरा न तो पढ़ा जैसे टाइम मिलो या अगर डिस्कशन थी तो वही बीहर उनके रिपीट कदस बाकी मुख्तसर ये बुझा चाहें तो जैसे शालती पाँच सजो रसाले जो बुनियाद हो वो रागन के रखो सजो उनको म्यूजिक से तालुक है शालती की शायरी के अस म्यूजिक का बाहर कटदे तो अस कुछ बचे तो उन समझी नासे तो शाह जो सजो रसालो रागदारी है म्यूजिक है वो शाह के म्यूजिक है पर उन्हें जो ईजाद कई जो शाह लतीफ पे राग जो इदारो कायम करो स्कूल कायम करें म्यूजिक जो चौंत आगे यो मुझे उन मौजूद ना तो सिंध में असा के सूफी राग जहाँ स्कूल मिलन था सब का पैर सूफी म्यूजिक सूफी शाह के म्यूजिक के को अच्छा सूफी म्यूजिक में सब का पैर कलंदरी म्यूजिक है जिनमें धमाल है वो वजदानी सूफी म्यूजिक है उनखा सिंध में अस सूफी म्यूजिक में लतीफी ए शाह जो राग है जैमें वाई है उनको तंबूरो है इन अलावा टी असा सूफी म्यूजिक है सिंध में वह सच सरमस्त की वजदानी मौसीकी है जो जो दामला काफी पे है यकतारो चपड़ी ढोलक पे है उन सिंध में सूफी म्यूजिक जो अंग भक्ति भी है भक्ति जो म्यूजिक अंग अस सूफी म्यूजिक स्कूल है स्कूल ऑफ म्यूजिक है तो बुनियाद तौर पर शाह जो म्यूजिक जो स्कूल हो वो सूफी स्कूल ही है पर उनको उन राग में भी तसव्वुफ के राग का बगावत कई चाहता तसव्वुफ में सूफी में जो राग है उनमें रक्स है
उन में वजदानियत आहे, उन में मस्ती आहे, पर शाह जे वाईअ में, शाह जे आलम में इस्तक़रार आहे, सुकून आहे, माठार आहे। माण्हू हिकिड़ो योगा जो स्टाइल आहे शाह जो राग जेको आहे, आम सूफ़ी राग खां बिल्कुलु हटियल आहे। त इहो हुन छो कयो? छाकाणि त उन वक़्तु इनजो हिकु सबबु इहो आहे त शाह पाण वॾो मौसीकी शनास, वॾो मौसीकार, हुन चाहियो थिए त मां सिंध में नई मौसीकी राय ॾियां, जेका जंहिंजो स्टाइल चेंज कयां ऐं नई मौसीकी ॾियां, नओं राग ॾियां। ऐं हिनजो ॿियो सबबु इहो हुयो त उन वक़्तु सिंध में जेको मौसीकी जा जेके सिलसिला हुया शाह खां अॻु में, उन में सभ खां पहिरियां जेको मौसीकी जो सिलसिलो हुयो उहो लोक ऐं असांजो देसी राग हुया। लोक मौसीकी हुई जेका सेरा ईचनि खां मोजमाले खां निकिरंदी ऐं सिंध जे लोणाऊ लासा मुख़्तलिफ़ रागनि में आई सिंध जी लोक मौसीकी शाह जे अॻियां हुई। ॿियो जेको राग जो जेको सिलसिलो शाह लतीफ़ खां अॻु में हुयो उहो रूहानी सुकून वारी मौसीकी, जेका ज़िक्री मौसीकी हुई, जेका सुरवर्दन सिलसिले में आई, या जेके सूफ़ियुनि उनखे इंट्रोड्यूस करायो बग़ैर साज़न जे ज़िक्र जी मौसीकी। इन विच में इहो मां ॻाल्हि कंदो वञा त सिलसिले जी ॻाल्हि निकिती त सूफ़ी जेके सिलसिला आहिनि ख़ासितौर ते हुन तमामु घणा चार सिलसिला कादरी, सोरवर्दी, चिश्ती ऐं नक्शबंदी, उन्हनि में हिकिड़ो सिलसिलो अहिड़ो आहे जंहिंमें राग जाइज़ आहे ऐं जंहिंमें राग इबादत में शामिल आहे, उहो आहे चिश्ती, जेको मुइनुद्दीन चिश्ती खां वॾा बख़्तियार काकी निज़ामुद्दीन औलिया बाबा फरीदुद्दीन शकर उन खां अमीर खुसरू ते हिकिड़ो उरूज हासिलु कयो चिश्ती सिलसिले मौसीकी जे हवाले सां। त अमीर खुसरू जेको वॾो आलिम हुयो, वॾो शाइर हुयो, वॾो बुज़ुर्ग हुयो, वॾो मौसीकार हुयो, त हुन जेका अरबी ईरानी मौसीकी खे हिंदुस्तान जी देसी मौसीकी सां मिलाए ऐं हुन पंहिंजी अहिड़ी मौसीकी जो जनम ॾिनो जंहिंमें हुन राग बि ठाहिया ऐं साज़ बि ठाहिया। शाह लतीफ़ उहो ई कमु चइनि सदर खां पोइ सिंध में कयो अमीर ख़ुसरू वांगुरु, असांखे हुयो कादरी सिलसिले जो, पर इहो अलॻि मौज़ू आहे त सिंध जा जेके बि कादरी बुज़ुर्ग आहिनि सचल साईं आहे, बेदिल आहे, उहे सभु राग जा वॾा इदारा आहिनि। असांखे कादरी सिलसिले में राग जो को बि अमल दख़ल कोन्हे, जे आहे त बग़ैर साज़न जे आहे, इहो बि अलॻि मौज़ू आहे। शाह लतीफ़ अमीर ख़ुसरू जी आहे। उन खां अलावा जेको मां ॻाल्हि कयां पियो त जेका ॿी मौसीकी हुई रूहानी सुकून वारी ऐं टी जेकी मौसीकी शाह लतीफ़ खां अॻु में हुई उहा हुई काफ़ी। ऐं सिंधी जेका काफ़ी आहे उहा वरी खां अॻु में आहे। उनजो जेकी ओहिंजाण ऐं उनजा इस्तारा असांखे शाह लतीफ़ खां इलाही अॻु में मिलनि था, मुगलनि जे दौर में मिलनि था। शेख फाज़िल जेको हुयो मीर मासूम भाउ उहो काफ़ी ॻाईंदो हो ऐं ब्रह्मानपुर में जेको लिखियलु आहे त शेख लाल जी अॻु जे दौर में काफ़ी ॻाईंदो हो। आईन अकबरीअ में बि आहे त सिंध जो राग काफ़ी आहे। त शाह खां अॻु में काफ़ी जो जेको जेको सिलसिलो उहो बि मौजूदु हुयो। त इहे सभु ओहिंजाण हुया शाह लतीफ़ जे, पर शाह लतीफ़ जी जेका तबियत हुई उहा इस्तक़रार वारी हुई ऐं हुनजे अंदरि में वॾो मौसीकार त मौजूदु हो। हुन चाहियो बि त पंहिंजो कलाम रसाला खे अहिड़े राग तौर मुतारफ़ु कराए जेको सभिनी तरीक़नि खां मुख़्तलिफ़ हुजे, हुन में रूहानी ऐं कलबी सुकून हुजे ऐं हुन जूं जीअं दादा गांधी बख़्श चयो आहे त जेको रक़्स ऐं वजत आहे उहो ख़ुदि परतो आहे। रक़्स ऐं वजत तॾहिं थींदो आहे जॾहिं तव्हांजी महबूब खां दूरी हुजे। ऐं मौसीकीअ में सूफ़ियुनि वटि ऐं हुन में वजत ऐं रक़्स तॾहिं थींदो आहे जॾहिं खे पंहिंजे महबूब जी ख़्वाहिश लाइ महबूब जो तसवुरु कंदो आहे ऐं हुन सां विसाल करण जी ख़्वाहिश थींदी आहे। त हीउ जेको रक़्स ऐं वजत आहे इहो ख़ुदि इहो चवंदा त इहा ख़ुदि हिकिड़ो परदो आहे। त शाह लतीफ़ इन सिलसिले खे बि इहो हू चए पियो त रगूं रबाब थियनि, रगूं थियूं रबाब वॾनि वेहल सभु कंहिं, त हू अहिड़े क़िस्म जो राग मुतारफ़ करणु चाहे पियो जंहिंमें रगूं रबाब थी वञनि, जिस्म मौसीकी बणिजी वञे ऐं हुन में इस्तक़रार हुजे। त शाह लतीफ़ पहिरियों कमु इहो कयो त हुन नओं साज़ ईजाद कयो, पंहिंजो तंबूरो। तंबूरो अॻ में बि हुयो पर हुन चारि तारूं हूंदियूं। शाह लतीफ़ हुन खे पंजी तार जो इज़ाफ़ो कयो ऐं शाह लतीफ़ खां 900 साल पहिरियां ज़रियात जेको मौसीकार हुयो बग़दाद में, उहो चवनि था उहो ख़ुदि सिंधी नसल जो हुयो, त उन वटि उनजो जेको साज़ हो उहो बि पंजनि तारनि जो हुयो। पर इहा रवायत शाह लतीफ़ वटि नथी मिले त को हुन ज़रियाब खे पढ़ियो या ज़रियाब जो साज़ हुन ॿुधो, पर शाह लतीफ़ जेको मुनविज साज़ हुयो तंबूरो हुन चइनि तारनि वारो उन शाह लतीफ़ में पंजी तार जो इज़ाफ़ो कयो ऐं पंजनि तारनि जो तंबूरो ठाहियो। माना हुन अमीर ख़ुसरो जीअं तबलो ठाहियो हो ढोलक खे ॿ हिसा करे
ऐं ॿिया बि खोड़ साज़ ठाहिया त छा लतीफ़ हबी त सिंधी मौसीक़ी में नओं साज़ मुतारफ़ करायो तंबुरो जेको पंजनि तारनि जो हुयो पर हुन में हुन ॿी ॻाल्हि बि कई त हुन चाहियो त अहिड़ो राग हुजे अहिड़ी मौसीक़ी हुजे जंहिंमें घणो शोर न हुजे घणो आवाज़ु लुड़ न हुजे ऐं इलाही साज़ न हुजनि हिकिड़ो साज़ हुजे ऐं उहो तंबुरो हुन ईजाद कयो ऐं जंहिंमें हुन ॿियो इहो कमु कयो त जेको रिदम आहे जेको दफ़ जो जेको कॉन्सेप्ट आहे सुर सां मौसीक़ी सां मौसीक़ी में सुर सां गॾु रिदम जो तारीख़ हूंदो आहे ताल जो उहो दफ़ जो जेको कंसेप्ट हुयो दफ़ जो जेको असरु उहो बि हुन हुन तंबूरे में हुनमें इस्तेमालु कयो त तंबूरे में हिकु त साज़ जो कमु वरितो तार जो कमु वरितो ॿियो हुन में हुन दफ़ जो ऐं ताल जो ऐं रिदम जो कमु बि वरितो ऐं पोइ हुन जेको हुनजी बणावट इहा कई त हुन जेके पंज तारूं रखियूं उन में हुननि चइनि उमिरियुनि जे आवाज़ खे शामिलु कयो पहिरीं जेका तार हुई जंहिंखे हुन घोर चयो मौसीक़ी में हारमोनियम में या मुख़्तलिफ़ साज़न में टे सप्तक हूंदा आहिनि टे हिसा हे जेके सत सुर आहिनि सा रे गा मा पा ध नी इन्हनि में ॿ सुर अहिड़ा आहिनि हिकु सा ऐं ॿ पा पंचम इहे ॿ शुद्ध सुर आहिनि इहे अकेला सुर आहिनि ऐं बाक़ी जेके ॿिया पंज सुर आहिनि रे गा मा धा नी इन्हनि जा जोड़ा जोड़ा आहिनि ऐं इहे मिली करे हू जेके जोड़ा आहिनि उहे तीवर ऐं घुमल इहे मिली करे ॿारहं सुर थियनि था त ॿारहं सुरनि जो हिकु सप्तक हिकु हिसो ॿिनि ॿारहं सुरनि जो ॿियो सप्तक त टे सप्तक थींदा आहिनि मौसीक़ी में शादी बि छा कयो जो पहिरीं तार जो जेको हुन आवाज़ु रखियो उहो हेठे सप्तक में रखियो माना उहो गोलो आवाज़ु हूंदो आहे खर्च जो हेठे उहो मर्द जो आवाज़ु हुन त मर्द जो आवाज़ु आहे उन खां पोइ जेको हुन ॿ तार रखियूं उनखे हुन सॼो जारियूं ऐं उन में हुन नंढड़ी छोकिरीअ जे आवाज़ सां हुन मिलाइण जी कोशिशि कई त अहिड़े तरीक़े सां टीप तार जेका औरत जो आवाज़ु आहे ऐं ज़बान तार जेका छोकिरे जो आवाज़ु आहे माना छा लॻी अथव इज्तमाही तौर ते मुख़्तलिफ़ उमिरियुनि जे आवाज़ खे पंहिंजी मौसीक़ी में बिल्कुलु ई अलॻि थियल मौसीक़ी जो निज़ाम इंट्रोड्यूस करायो ऐं बिल्कुलु हैरान कुल जेको आहे अहिड़े जो सिलसिलो आहे ऐं उन खां पोइ छा लॻी अथव ताल ईजाद कया जेके रिदम जा ताल हूंदा आहिनि ताल माना जेके सुर लाॻनि जा सुर त जेको रिदम वॼंदो आहे उन्हनि जा ॿोल उन्हनि जी नोटिशन उन्हनि जी ज़बान उन्हनि जी ॿोली मुख़्तलिफ़ तालनि जेके राग जा नाला आहिनि मुख़्तलिफ़ सां जेके ताल वॼंदा आहिनि उन्हनि जा नाला बि आहिनि त शाल बि पंहिंजे वायर में मुख़्तलिफ़ ताल ई जात आहे हिकिड़ी ॾेढी ॾेढी माना ॾेढ मात्रा उनखे डबल कबो त टे मात्राऊं दुता जी ॿ मात्राऊं चारि डबल कबो चारि अहिड़े नमूने ऐं उन खां पोइ राग जो वक़्तु मुक़ररु कयईं नवां राग ईजाद कई शालती नवां राग ईजाद कया हे तमामु वॾो मौसीकार हुयो पर हुन नायक ऐं नायक गायक चइबो आहे नवां राग ईजाद कयो ख़ासि तौर ते राणो राग जेको आहे ऐं ॿियो पोयारी इहे ॿ राग अहिड़ा राग आहिनि जेके कंहिं बि राग सां कोन था मिलनि बिल्कुलु शालती वॼा ईजाद कयल राग आहिनि डॉक्टर नबी बख़्श बलोच जेको किताबु लिखियो आहे सिंधी मौसीक़ी जी तारीख़ उन उन में हुन लिखियो आहे त असां जेके शाह जे दरगाह ते भिक्षा ते जेको फ़क़ीर वायू में राग पेश कनि था छो त भिटाई टेटीह सुर टेटीह राग ते कलाम लिखियो आहे टेटीह रागनि ते हुन कंपोज़िशन कई आहे पंहिंजे कलाम जी त डॉक्टर बलोच त असां कोशिशि कईसीं त इहे असां ॻोल्हियूं त इहे जेके शाह जा राग आहिनि या इनजा पंहिंजा आहिनि या इहे क्लासिकल राग सां मिलनि था पोइ हुन चयो त असांखे टीम ठाहीसीं जो उस्ताद मंज़ूरी ख़ान रेडियो तां ग़ुलाम हुसैन शेख ऐं मां असां पोइ फ़क़ीरनि खे साईं ग़ुलाम शाह रागी हुयो मिठाईअ जो जंहिंखे चयोसीं तूं सुर वॼाए असां राग ॻोल्हियूं ग़ुलाम शाह तंबूरे ते शाह जो राग वॼाए पियो मंज़ूर अली ख़ान जो राग क्लासिकल राग ॻोल्हे पियो ऐं ग़ुलाम हुसैन शेख उनखे रिकॉर्ड करे पियो ठीकु आहे त पोइ उन मां इहो तय थियो त ही जेके बि मिठाई राग सां इवन बिलावल कल्याण आसा सोरठ जेके बि क्लासिकल राग मिठाई इस्तेमालु कया आहिनि पंहिंजे सुरनि में पंहिंजे रसाले में उहे जेके वायर में जेके गया था वञनि पिया उन्हनि जो चालो उन्हनि जो उन्हनि जी ख़ुशबू उन्हनि जी स्टाइल बिल्कुलु मुख़्तलिफ़ आहे माना उहे बि उन्हनि रागनि सां कोन था मिलनि माना छा लॻी उन्हनि रागनि खे बि पंहिंजे लहजे ऐं पंहिंजे कल्चर सां मिलाए करे चेंज कयो हिकु इहो कमु ॿियो इहो कमु हुन कयो त हुन पंहिंजा राग ठाहिया ऐं हुन लिखियो आहे हुननि टीम मंज़ूरी ख़ान
डॉक्टर नमकश बलोच गुलाम हुसैन शेख सभी मौसीकी जा माहिर हुआ हाँ असा भी खबर पे थी पी तो कोहारी राणो अड़ा राग जी सजी मौसीकी में उन्होंने चालो उन्होंने नोटिशन उनको लहजो कि मिले भी को ये नई गाल हुई हाँ बी जो मुख्तसर गाल क्या तो वरी रखे शालती वजह वाही है तुम्हें फकीर गई सिंध में इो स्टाइल है हिटाई के राग जो तक निज़ाम बुधा तरतीब बुधाई तंबूरे की सुर की उनके दुताले पुताले चैन फकीर से गुड गायण की इं इंतहाई दुखी स्टाइल है जहाँ उ फकीर गायन था पाँ ये कर भी सो तमें यो आने सीखने के लिए उन में घो कुछ जो में मूँ सीखो पवे तो पो पर शाह की वाही है भिट शाह की गाई थी बैठी उड़ी मकबूल न थी सिंध में तसो पा तो भिट शाह गाई वजे थी या एक बिन बिन दरगाह या स्टाइल बाकी यो जरूर है तो उनमें असर है उनमें वही सुी कैफियत है वो ढी वणंदड़ है तेरे भी बुध पर वह आम न थी सही अमीर खुसरो की मौसीकी अल केतरा घणा गायन था पा हर को गाय तो ठुमरी काबरो ख्याल काफी कलाम हर को गाय तो पर भिटाई जो राग जो दरगाह से है वो सवाए उन फकीर का जो उन स्कूल जहाँ पढ़ल वो जी डिग्री है जी समझन था उन्होंने अलावा बिन के यो राग समझ नो अच्छे पर मैं दिखो तो यहाँ शाह लतीफ के वाही की खूबी आ तो वह सिंधु में सतन मुख्तलिफ अंदाज में गाई वही थी पी शाह की वाही पर्यों तो इो ही अंग है जो हिटाई के दरगाह से शाह के राग में फकीर गायन था जिनों तो गाल कई हिटाई की वाही काफी के अंदाज में गाई वही थी पी चंद काफी हिटाई का अग में आए उस्ताद फजल खान जो गाय परचंद शाह पवार काफी योग मिसाल तौर में कहूँ है परचंद शाल पमार ढोला मरु मुसा परचंद शाल पमार परचंद शाल ना परचंद शाल पमार ढोला मरु मुसा परचंद शाल पमार परचंद शाल अभी जो बिटाई है भाई अंदाज़ यो काफी है यो काफी जो स्टाइल है हाँ भाई जो ये हो तुम बुध मुँह में तू मौजू आऊ असूनिया भाई स्टाइल भाई जो परचंद शाह पवार जो स्टाइल काफी जो है उनके अलावा भिटाई की बाई ठेठ क्लासिकल ठुमरी के अंदाज में गाई थी टों जो स्टाइल है तुम बुध हो यार सजन जे फिराक मारी यार सजन जे फिराक मारी ओ यार सजन जे फिराक या ठुमरी या तोरे जो बनन में तो प्यार लगे ते है तोरे जो बनन में तो प्यार तुम्ही ही जो क्लासिकल अंदाज है ये गवैया गई था इन के शाह जी भाई इन इन ठुमरी में गाई भाई यार सजन जे फिराक मारी यार सजन जे फिराक मारी यार सजन दर दोस्तन जे के जे हुदा मुझे हम उस्ताद लामा यार सजन या बताई की जगह भाई या या क्लासिकल थ्री जदा में परचंद शाह पवार मुझे ख्याल में किया यो काफी जो दा जे उस्ताद मुतुल्ली खान कयो अलम फकीर ए जे का फकीर कयन था वो वाही जो दा सूफियानो अंदाज पे जेके सूफी सुंगन में सचल कलाम करदा बिटाई के कलाम के पाजे सूफी अंदाज में गायन था मुल्ला मार नमू सजन
ساکن سبق پڑھا ماں غلام भक्ति अंग है कमल भगत में गायो बिटाई के भाई के किया वे सारा वरुण दूं जो आलम इन विच में सिंध में अड़ा भी रागी आया जिन कोशिश कई तो शाह लतीफ के रागन के असि उन रागन में कंपोज किया रसाल जहा राग है जी भिटाई के दरगाह था गाय यह भी गाल क्या तो भिटाई के दरगाह के जो फकीर वाई वायू गायन था उ सिर्फ चंद रागन में गायन था रानो कोहारी आसा या कुछ भी महसूस थे तो ये राग है अदरवाइज वो जेका भी बिटाई थी जै भी सुर में वाई गायन था वो तक एक जड़ी लगती है ए बाकी ये है इनमें तारीख में यो गायो है भिटाई की वफात का कमल फकीर दरगाह छे वो जो अगवान हो मिटाई के राग जो जैसे मिटाई में कुर पो छो तो उनका मिटाई के वफात का गादी नशीन अची वो उनका कमल फकीर सेलाव थी पा कमल फकीर छे वो मिटाई के राग जो स्कूल छे वो तो इन विच में एडो गेप अची जो राग मिटाई कमल फकीर के बुधाए वो उहिर को कमर मोटी आया भिटशा से वही सिलसिलो शुरू किया खुद ये गाल है काफ़ी अड़ा राग हैं जो मिटाई जहाँ लिकल है जिनके ओलने की जरूरत है सामूरी है माजूरी है खाहोड़ी है ये खुद राग हैं ये दास्तान ना ये खुद राग हैं पर ये जैसे मिटाई उनके बुनियाद से रसालो लिखे तो जरूर ये राग हों ये गोला असा मिली वा जरूरत इन शे की है तो अस राग गोल्यूँ ये लभी लभी सकन था पा हाँ भी आखिरी गाल कर चाहें तो अड़ा राग ही आया जिन मिटाई के वायन के नए अंदाज से कंपोज करने की कोशिश कई राग जी उन शुद्ध राग हुआ उन्होंने उनके कंपोज करने की कोशिश कई जहाँ मिसाल कल्याण है उनमें कल्याण के ठेठ शुद्ध राग में उस्ताद मोहम्मद जुमन मिटाई की वाई कंपोज कई थींदो तन तबीब थींदो तन तबीब थींदो तन तबीब यहाँ पे हो गई दोस्त पे ही दरियायो थो मिलन जो सायो या उस्ताद जुमन जिका भाई चाहिए की कंपोज कई सुरपुरिया कल्याण में करूं बस कया मैं करूं बस कया
कारों वस कयामड़ी है है लडे दूर आया मुह जो हो तुन मोटियो कारों वस शालती पे जो रात एवाई जी इफ़रादियत मुकम्मल पेपर आए माँ पूरो न पढ़े हो बस मुखे जो समझो भी चाहिए तो वहाँ बिटाई के बारे में के थोड़ो प्रैक्टिकल ही थोड़ो बुलाया हुआ की है उनके कंपोज के उसको बोले ये किताब ही मकालो माँ जमा कराई दस अति फमीदा की मौजूद है तो ये किताब जो आया है शबनम गुल के घुराया मुकालो पेश करने शाह साईं जो बेत उन नजर कदे तारफ वधी जो कराई सिक तुझी सुखरी जी तरह ती तार सिक तुझी सुखरी जी तरह ती तार तू रही रूह में तू अखिन ठार प्रिय तुझे पार मुझाई दे वरे सिया असो नेक्स्ट सेशन है नेक्स्ट जो टॉपिक है अद कंपेरेटिव स्टडी ऑफ विलियम ब्लेक एंड शाह लती अदी शबनम गुल इज अ क्रिएटिव राइटर शी हैज वर्क्ड इन वेरियस कैटेगरीज ऑफ लिटरेचर सच एज शॉर्ट स्टोरीज पोएट्री कॉलम पर्सनल एक्सपीरियंस एंड ऑब्जर्वेशन ऑफ वेरियस ट्रेवल्स दिस इज द रीजन हिज सब्जेक्ट्स आर डाइवर्स डीप रियलिस्टिक एंड कंटेन ट्रू एसेंस ऑफ लाइफ His personal observations enhanced his poetical genius and folk wisdom in full bloom, comparatively to another poet's of sin. His poetry appeal senses, touches the heart, and captures the soul as he used visual, auditory symbols and metaphors. As a lover of nature, he felt symphony. Within the universe. The music was deep-rooted in his soul as his thoughts are harmonized with natural sounds. He saw all the elements of nature dance, such as fire, air, water, and plant. It is an ancient belief that music purifies the senses and connects human soul to the entire universe. And from a scientific point of view, music and fragrance relax the reptilian brain. This part of brain can be relaxed by meditation, music and natural surroundings. And it communicates through various symbols and visual imagery. So Shah was deeply interested in music and the natural environment. He played a musical instrument called tamburo and most of time he enjoyed the music It transmitted him into the world of ecstasy. His rich imagery reveals power of presenting pictogram from the physical world. He was not only a mystic poet, but a social reformer as well. His humble thoughts swept away destructive and pessimistic trends, selfless love, deep sharing, and humanitarian traits opened new dimensions of positive behavior. To the ignorant society. He emphasized on self-awareness,
and intuitive powers to learn to discriminate reality from illusion. He believed negative influences deceive the senses. He says, Parado susad var vayujo jelani hua agahin jad budhana me bathya. Echo and sounds are one and the same. Languages twist and turn, understand. Both were one. Hearing has made different. Hearing has made difference made. On the other hand, if we look at William Blake, he stands akin to philosophy of charity. He has the same insightful feelings, richness of thoughts and human territories. He was born in London in 1757. His mystical elevation was based on his own personal experience, psychic dreams, and numerous annotations. He felt spiritual presence in air and earth and discovered many hidden truths and divine attributes within life. Being a reformer, he objected in his poem all the careless and controversial aspects of age. He depicted corruption of society. He explains in one of his poems, Beautiful Way, the corruption of society. Earth rose toward sea. The invisible worm that flies in the night in the howling storm. The sick rose symbolizes the corruption of society, where desire becomes shame, feelings into guilt, and intimacy a crime, where authority prevailed and justice was denied. In the same context, Shakyamuni Bhattacharya presented immortal Sursuni and Mehar in his Risalo, which is considered the most controversial aspect of society. A married woman is restricted by social taboos to fall in love after marriage. A pseudo disruption, a strong sense of deprivation, and unfulfilled love led Suni to violate so-called norms of society because her parents repressed her to marry a man of her own choice. And they forced her marry to another man, but even after marriage, she couldn't resist herself from meeting her beloved. She used to cross a river to meet her love with the support of pitcher, and one day her sister-in-law changed another pitcher which was made of clay, thus she drowned in the river. The question arises whether this story is a myth or reality, but Suni exists today in our society. Because when so-called norms and traditions never allow a woman to choose a life of her own choice and drag her forcefully into an unwanted compromise. If dreams are suppressed, they will stay deep-rooted into subconscious mind, and society will turn into a bedlam of thwarted dreams. Shah was a keen observer of human psychology. He knew that feelings become transitory when they are achieved. When we accomplish something, they become useless. That's why his poetic themes revolve around unquenched thirst. For him, love encompasses limitations. Love's attainment would be like a tiny dewdrop, shine for a few seconds and disappears with the first ray of sun. That's why he suggests the lovers, they must understand the reality of separation, which strengthens the bond of love. Goliyan goliyan malaha shalam milahut. I will seek but shall never find my beloved. Pain of love subsides when love is achieved. And as he says, love will be disappear like a vapors. And Blake seems to agree when he writes, never seek to tell thy love. Love that never told can be. For the gentle wind does move silently, invisibly. Shakyamuni's female character suffered a great deal due to conventional morality.
but he presented a strong woman that can turn her sorrows into strength, her fear into courage, and defeat into a constructive behavior. Likewise, William Blake throws light on unrequited love in his poem, A Sunflower, where the youth pined away with desire and the pale virgin shrouded in snow. Arise from their graves and aspire, where my sunflower wishes to go. Because we can't kill human dreams. We can kill body, but we can't kill dreams. The time has changed, but pain, sorrow, and sufferings are the same. Society is the same, which is against love, innocence, and purity. Darkness is the same, which brings forth hate, prejudice, and jealousy. Human ego is the same, which feeds on fragile dreams and aspirations. At the same time, it blocks the natural flow of life, where you repress people, where you are tyrannizing, you are blocking the natural flow of energy. Shah says, go beyond your will and out of nothingness you will find yourself. What can we achieve when we are absorbed into oblivion? That is a question. Self-detachment can make everything transparent because self-love believes the senses entirely. When we love ourselves, we are not able to see anyone in front of us. Shah suggests humanity should be like a big tree. Shake it, strike it. It will bestow blossoms, fruits and leaves. Even if you cut tree's branches, it will not cry nor make any complaints. It will only provide cool shades. Sisters, says Latif, search thy heart, reach the holy presence. But people of modern era call it cowardice. But Shah Latif calls his reconciliation and flexibility to sustain humanity. William Blake and Shah Latif share certain similarities of mysticism, symbolism, and romanticism. As far as their symbolism is concerned, both poets seem unique in their approach to compare, personify, and symbolize feelings with natural objects simultaneously. Shah preached love, peace, and brotherhood, and used symbols such as the birds fly in flocks, which reveals unity, a quality that lakes human beings. As an ocean is symbol of depth, mystery, and diversity, but at the same time, it can't quench the thirst like fresh water can. So these societies are turned, these modern societies are turned like an ocean. They can't quench thirst. Shah's metaphors portray an unquenched thirst for knowledge. He depicts true feelings where a body is like a pearl while heart is streaming like the moon. On the other hand, William Blake's symbols are fascinating as he calls the Christ as the good shepherd. Cyclops defines evil attacks of soul. The tiger for him is terrifying force, and the lame gentleness. A garden of love shows forbidden desires. These desires prevails in the society, and these desires are hidden. A poison tree laden with apple is fruit of deceit, and a moon blooms like a flower. William Blake is considered as a visionary prophet who guided his readers with enlightened words the same way. Shah is a mentor of mankind who taught the power of belief and self-awareness. After me, ma, panishti suri mithi sindhi zabar nita samapati kinde se approach of this, the Sufism ke muhi ka science ke toor ke dekho aahi, yaravain ji science aahi. So the jade asa hathi milayin tha, jade asa panje bhen ke पंहिंजे माउ खे भाकुर पाइनि था त उन वक़्तु ऑक्सोटिसिन जे नाले सां हिकु असांजे अंदर में केमिकल आहे, न्यूरो ट्रांसमीटर आहे, जेके चयो वेंदो आहे जेको कुदरती हीलर आहे बॉडी में.
जेको डिफेंड थो करे जिस्म जे अंदरि उहो पैदा थी वेंदो आहे ऐं साॻे तौर ते जॾहिं असां गॾिजी था वेहूं या का कहाणी ॿुधूं था या चऊं था त न्यूरोसाइंस चवे थी ऐं हुनखे सॾे थी न्यूरल पपले यानी हुन वक़्तु जॾहिं उहा कहाणी ॿुधूं था उहा ॻाल्हि ॿुधूं था त असांजे अंदरि में उत्साह पैदा थी थो वञे असांजो तालुक हिक ॿिए सां जुड़े थो बिल्कुलु अहिड़े तरीक़े सां असां जेकॾहिं तसवुर खे सिर्फ़ु महदूद करे छॾींदासीं बहदतुल वजूद सां त मुंहिंजे ख़्याल में अॼु जे दौर में पोइ असां हिन ॻाल्हि खे नथा सम्झी सघूं छो त जहिड़े तरीक़े सां ताओ ची चुंग चिंग ऐं जहिड़े तरीक़े सां कन्फ्यूशियस चीन जी सॼे समाज खे बदिलायो अहिड़े तरीक़े सां रिफॉर्मेशन तहरीक पूरे यूरोप खे बदिलायो जंहिंजो रूहे रवां मार्टिन लूथर किंग हुयो तसवुर जी तहरीक हिन खां बि सघारी हुई पर बदकिस्मती सां तसवुर खे मार्टिन लूथर किंग जहिड़ो माण्हू न मिली सघियो मां हिनखे इन तरीक़े सां थी महसूसु कयां इहो असांजो हिकिड़ो तालुक़ु आहे हिकु इंसान जो ॿियनि सां सां तालुक़ु इहा रवैये जी साइंस आहे इहा रवैये जी ख़ूबसूरती आहे जेके असां जेकॾहिं अॼु जे दौर में इन तनासुब में बयानु कंदासीं त पोइ ई जेको मुआशरो आहे हिन मुआशरे में जेका विकण आहे जेका बेचैनी आहे जेका बे थी वारी आहे उहा बि ख़तमु थी वेंदी न्यूरो साइंस गवैन जी साइंस मोहब्बत जी साइंस एंड शाहब्दुलतीफ़ मिटाई वाज़र पोइट ऑफ लव पीस एंड ब्यूटी ही वाज़ द टीचर ऑफ द लव पीस एंड ब्यूटी शी वाज़ अदी शबनम बुट शी प्रेजेंटेड हर पेपर एंड इंशाल्लाह इट विल बी पब्लिश सून थ्रू द प्लेटफॉर्म ऑफ सराज इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडीज नाउ आई वुड लाइक टू कॉल My next speaker, before that, I would like to give a little intro of Dr. Fatima Hassan. Dr. Fatima Hassan is a well-known poetess and scholar of Urdu language. She writes on literary subjects with a special focus on feminism and literature. She is currently working as an honorary secretary of Anjuman-e-Tarikh-e-Urdu Board Karachi. She has a special interest in the lyric poets of the subcontinent. And for Dr. Fatima Hassan, I would recite a bait of Mithai Sarkar. Chodiye chand tu ubhri sahsi kare singaar चोवीह चंड तूं भरी सहसी करे सिंगार पलक पिरिया जे न पढ़ी जे हीलन करी हज़ार जहिड़ो तूं सभु जमार तहिड़ो दम दोस्त जो तो मगर इस वक्त जब मैं बोलने आई हूँ तो मुझे अच्छा लगा कि जो गुफ्तगू थोड़ी देर पहले शहर गुल जाम चाड़ी और मैं दूसरे भाई कर रहे थे तो मुझे इनके हर जुमले के अलावा इकबाल का शेर याद आ रहा था ऐसा लग रहा था कि जैसे ये अलावा इकबाल पर गुफ्तगू कर रहे हैं तो और मैंने भी इसी सब्जेक्ट को लेना मैं ये समझती हूँ कि ये जो इम्तिजाज था दोनों का तसव्वुफ और फलसफे का यही इम्तिजाज था अल्लामा इकबाल का इकबाल की अपनी ज़ात फिर उनका जो मज़ाहिब पर जो उनका रवैया था जो मज़ाहिब को जिस तरह से उन्होंने मोरूसी तौर पे कबूल किया था कि एक तो बरहमन फिर इस्लाम फिर उनके वालिद सूफी फिर उन्होंने सारा मगरबी फलसफा पढ़ा और फिर जाके रूमी के मुरीद हो गए पूरी नज़्म है पीरो मुरीद तो मैंने जो कुछ लिखा है मैं वो पेश कर रही हूँ लेकिन उसे पेश करने से पहले आप ही की गुफ्तगू को समाप्त कर रही करते हुए अल्लामा इकबाल के ये दो शेर जो उस वक्त आप गुफ्तगू कर रहे थे तो मुझे याद आ रहे थे कि मुझे तहजीब हाजिर ने अतः की है वो आज़ादी
مجھے تہذیب حاضر نے عطا کی ہے وہ آزادی کہ ظاہر میں تو آزادی ہے باطن میں گرفتاری کہ ظاہر میں تو آزادی ہے باطن میں گرفتاری تو اے مولا اسرت آپ میری چارہ سازی کر. آپ نے بالکل کہا کہ وہ مذہب سے تمہارے صوفیہ کا سلسلہ جڑتا ہے. تو اے مولا اسرت آپ میری چارہ سازی کر میری دانش ہے افرنگی میرا ایمان زناری میری دانش افرنگی میرا ایمان زناری. اس سے پہلے کہ میں اقبال کی شاعری کے حوالے سے ان کے تصور تصوف پر بات کروں چند جملوں میں یہ بتانا ضروری سمجھتی ہوں کہ تصوف کیا ہے. تصوف کی کوئی بہت حتمی تعریف مشکل ہے کیونکہ تصوف کے تصورات ہر مذہب میں پائے جاتے ہیں خواہ وہ عیسائیت ہو ہندو مت ہو بدھ مت ہو کسی نہ کسی شکل میں تصوف ان مذاہب میں موجود ہے. خصوصاً ہندو اور بدھ مت میں اس کی جڑیں گہری ہیں. اسلام میں زیادہ تر صوفیاء کرام کا سلسلہ حضرت علی سے ملتا ہے حضرت ابو بکر سے بھی یہ سلسلہ ملتا ہے لیکن زیادہ تر حضرت علی سے جوڑتے ہیں. صوفی کا ادراک فکر و عمل کے ایسے شواہد تلاش کرتا ہے جو مادیت سے ماورا اور روحانیت سے معمور ہو. علم کے ساتھ ولدان کے مظاہر اس کی ذات افکار سے جھلکتے ہوں. اس کے ادراک حقیقت کے ذرائع معقولات سے زیادہ وجدانی ہوتے ہیں. ڈاکٹر خلیفہ عبدالحکیم اپنی کتاب فکر اقبال میں لکھتے ہیں کوٹ انسان کے ظاہری حواس کے علاوہ کچھ باطنی حواس بھی ہیں جو ہستی کے بعض ایسے پہلوؤں کو منکشف کرتے ہیں جن تک عام عقل و احساس کی رسائی نہیں ہے. کشف حقیقت کا سب سے بڑا ذریعہ عشق ہے. عشق جو محض تاثر یا جذبہ نہیں بلکہ مصدر بصیرت و معرفت ہے. زندگی کا مقصد اسی عشق کو ترقی دینا ہے جس سے ظاہر و باطن کی خامیاں رفع ہو جاتی ہیں اور اس کی بدولت جو عرفان نفس پیدا ہوتا ہے وہ خود شناسی کے علاوہ خدا شناسی کی رائے بھی کشادہ کر دیتا ہے. تصوف کوئی طریقے استدلال اور نظریہ حیات نہیں بلکہ ایک طرز زندگی ہے جس میں ہر چیز کے متعلق زاویہ نگاہ بدل جاتا ہے اور زندگی کے رسمی اقتدار کی نئی تقدیر ہوتی ہے. اس تعریف و تعارف کے بعد جب ہم اقبال کی حیات و افکار پر نظر ڈالتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اقبال کے والد بھی صوفی تھے. اقبال اپنے والد کے مرید اور ایک صوفی سلسلے میں بیعت تھے مگر اپنی شاعری میں وہ جس سے متاثر بلکہ والا و شیدہ نظر آتے ہیں وہ جلال الدین رومی ہیں جن کی مثنوی کو وہ لکھتے ہیں اس قرآن در زبان پہلے. رومی کے لیے انہوں نے فارسی اور اردو میں متعدد اشعار لکھے. ہم خوب گرے محسوس ہیں ساری کے خریدار ایک بہر پراشوں کو پرسرار ہے رومی. ہم خوب گرے محسوس ہیں ساری کے خریدار ایک بحر پراشوں کو پرسرار ہے رومی. تو بھی ہے اسی قافلہ شوق میں اقبال تو بھی ہے اسی قافلہ شوق میں اقبال جس قافلہ شوق کا سالار ہے رومی. اقبال مغربی فلسفیوں اور فلسفیانہ افکار کا علم رکھتے تھے. انہوں نے انہیں بھی موضوع بنایا مگر تنقید کے ساتھ. علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا تیری خلط پہ ہے غالب فرنگیوں کا فسون. اور صحبت پیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش صحبت پیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش لاکھ کیم سر وقت جے یک کلیم سر وقت لاکھ کی سر بجے یک کلیم سر پر کف. رومی سے متاثر ہونے کی وجہ شاید رومی کا تصور عشق ہے. رومی جو فقہ فلسفیہ فلسفے سے واقفیت کے باوجود عشق کے سوز میں مبتلا تھا
और ये सोच उसकी सारी जिंदगी पर और कलाम पे हावी रहा। और ये बात शाह लतीफ में भी है। शाह लतीफ भी आलिम भी थे, फिक्र से भी वाकिफ थे, उनकी पूरी तरबियत थी दीन और फिक्र की, लेकिन उन पर जो इश्क का सोच हावी रहा और वो इसे ही लिखते रहे। तो इसी कश्मकश में गुजरी मेरी जिंदगी की रातें, कभी सो दो साज़ रूमी, कभी पेचो ताबे राजी। रूमी के फिक्री हम मानी शायद इसी बार के तस्वुर इश्क में वही गहराई और रुसत और जहते पैदा करती है जो रूमी के यहाँ मौजूद है, जिसकी अदबी बकर को उनकी नज़्म मस्जिद कुर्दुबा में पूरी तरह महसूस किया जाता है। आपका अकबाल ने इश्क को बहुत तरह से बयान किया है और बार बार वो इसका बयान करते हैं, लेकिन मस्जिद कुर्दुबा में ये जिस मकाम पे नजर आ रहा है और ये नज़्म अगर फलसफियाना और तस्वरात के साथ पढ़ी जाए तो देखें कि अकबाल उसमें वक्त मकाम और अपने होने से भी बेखबर होकर उसे लिख रहे हैं और ये कैफियत पढ़ने वाले पर भी तारी कर देते हैं। एक माहरायत की फसा उसमें जिस मुकरसरारियत जिसके लिए जो फन के लिए डॉक्टर अली शरीयती जब अपना मकाला उन्होंने लिखा मशहूर मकाला के फन हुनर मसीहा की तलाश में, तो उन्होंने उस असरार को सबसे ज़्यादा अहमियत दी जो किसी फन पारे को शहकार बनाता है। तो मैं मस्जिद कुर्दुबा से एक बल पेश कर रही हूँ, इश्क की तकवीन में असरे रवा के सिवा और जमाने भी हैं जिनका कोई जिनका नहीं कोई नाम। इश्क दमे जिब रही, इश्क दिले मुस्तफा, इश्क खुदा का रसूल, इश्क खुदा का गुलाम। इश्क की मस्ती से है पैकर गुलताब नाम, इश्क है सहबाए का, इश्क है कासिल कराम। इश्क है इश्क फकीरे हरम, इश्क अमीरे जुनून, इश्क है इब्न सबीर इसके हजारों मकाम। इश्क के मिजराब से नगमे तारे हया, इश्क से नूरे हया, इश्क से नारे हया। और फिर वो जगह जगह अक्ल और इश्क का मुकाबला भी करते हैं, लेकिन बहुत खूबसूरत नज़्म उनकी इल्म और इश्क ने जहाँ वो इल्म पर इश्क को तरजीह दे रहे हैं, लेकिन इबादत है कि वो इल्म को तर्क करने से को भी मना कर रहे हैं और खानकाहियत को भी मना कर रहे हैं। और एक और नज़्म जिसमें उन्होंने पंजाब के पीरों से खिताब किया है, बल्कि मैं तो कहती हूँ पाकिस्तान के तमाम पीरों के लिए है कि वो जो उन्होंने अपनी अपनी पीरी को पंजाब के पीरजादों से उनकी एक नज़्म है, उसके भी कुछ अशआर सुनाऊंगे, लेकिन पहले मैं इल्म और इश्क का ये मुकाबला उनको सुनाऊँ तो इससे आपका वाजे हो जाएगा कि इकबाल इश्क को क्या मकाम देते हैं और इल्म को कहाँ पे रखते हैं। इल्म ने मुझसे कहा इश्क है दीवानापन, इल्म ने मुझसे कहा इश्क है दीवानापन, इश्क ने मुझसे कहा इल्म है तखमीन व ज़न, बन गए तखमीन व ज़न किल्म किताबी न बन। वो फिक्र एहसास दोनों को इल्म के साथ इम्तिजाज उसका लिखना चाहते हैं, हर जगह वो फिक्र पे करने को खाओ, फिक्र कहीं से भी उन्हें मिल रही हो लेकिन सोच वो तसव्वुफ में तलाश करते हैं। सोजे दिल सोजे दरूर खुद ही इस पर उनका जोर है। इश्क सरापा हुजूर इल्म सरापा है जा, इश्क की गर्मी से है मार का एक कायनात, इश्क की गर्मी से है मार का एक कायनात, इल्म मकामे सिफात इश्क तमाशाए ज़ात, इश्क इल्म मकामे सिफात इश्क तमाशाए ज़ात, इश्क सुकूनो सवाब इश्क है आजम ममा, इल्म है पैदा सवाल इश्क है पिना जवाब। इल्म है पैदा सवाल इश्क है पिना जवाब, जवाब तलाश करना है तो इश्क चाहिए। इश्क के है मौजज़ा सल्तनतों फख्रुदी, इश्क के अल्लाह गुलाम साहिब तंताजो निबी, इश्क मकाने मकामों मकी इश्क समानो जमी, इश्क सरापा यकी और यकी फतह बा, शर मोहब्बत में है इशरत मंजिल हरा, शर मोहब्बत में है इशरत मंजिल हरा, शौकिश तूफान हरा लज़्ज़त साहिल हरा, इश्क पे बिजली हलाल इश्क पे हासिल हरा, इल्म है इब्नुल किताब इश्क है उम्मुल किताब, इश्क है इब्नुल किताब।
मूल किताब। और मैंने ये आपसे कहा था कि हम यहाँ पे कहिए फलसफाई शुरू पे और मुख्तलिफ मकातिब पे बात हुई। अखबार की नज़मों में सबकी मिसालें हैं, लेकिन जो उन्होंने अपनी नन शमा में फलसफे वजूद और शहूर दोनों को बयान किया है वो एक सुनने की चीज़ है। तो मैं उसमें से थोड़ा सा बयान कर पढ़ देती हूँ। ऐ शमा इंतहाए फरेबे ख्याल दे मस्जूद साक नाम फलक का माल दे मजमू फिराक का हूँ सुरैया निशाऊ मैं आहन के तब नाजी में कौनों मकाऊ मैं बांधा मुझे उसने तो चाही मेरी नमूद तहरीर क्या दिया सरे दीवान हस्तबूद। क्योंकि अकबाल बार बार अल्लाह ताला को क्रिटिसाइज भी करते हैं कि तूने तो मुझे भेज दिया मुझे और यहाँ पे और ये भी वजूदियत का फलसफा कि इंसान को इस कायनात में तन्हा छोड़ दिया गया। लेकिन ये जो इनकी ये गलत है उनसे कहीं बलंदा है। गौहर को मुझसे हाथ में रहना पसंद है बंदिश अगर है सुस्त मंद बंदिश अगर चे सुस्त है मजमू बुलंद है चश्मे ललत नगर का ये सारा कसूर है आलम जहूर जलवा शौके शबूर है तौकी गुलूए हुस्न तमाशा पसंद है ये सिलसिला जमान व मक्का का कमंद है मंजिल का इश्तियाक गुम करता रहा हूँ ऐ शम्मा मैं असील फरेबे निकाह हूँ और सयाद आप हल्के दामे सितम दिया। यहाँ पे देखे बहतुल वजूद का फलसफा आ जाता है। सयाद आप हल्के दामे सितम दिया अखबामे हरम बिखाए रे बामे हरम दिया मैं हुस्न हूँ के इश्क सराफा गुदास हूँ खुलता नहीं के नाज हूँ मैं या मिजाज न्याज हूँ हाँ आशनाए लब न हो राजे कोहल कहीं फिर छिड़ न जाए किस सही तारो रसन नहीं। अगर मैंने गलत से पढ़ा है तो डॉक्टर फातिमा हसन मुझे जरूर माफ भी करेगी और मुझे करेक्ट भी करेगी आफ्टर कंप्लीशन ऑफ प्रोग्राम। साकी शे के बटाई सरकार की हम बताए हो साके सरे सालन हणन हतलन बेली सारन मंझाएं बर मंझाएं मंझाएं बर पिछन तोड़ा बर रुकवानी राम जी हाँ जनरेशन स्पीचिस में कंपेयरिंग में मार्शल में शाह साई जशीर बेद खड़ी अचन का याद रखन सलाह कहानी कुछ रही Yes, now it's a time to call upon the legend, great scholar, intellectual, Mr. Imdad Husseini. But before calling him, just a little intro. Imdad Husseini is a legend poet of modern era. He's a well-known scholar, intellectual, translator, and author. He writes both in Sindhi and Urdu. He writes short stories, dramas, critical articles, along with his poetry. He is an educationist by profession. He has worked in various educational and literary institutes of Sindh. 5 volumes of his Sindhi poetry and 1 volume of his Urdu poetry are published so far. And quite a few books of Mr. Husseini have won literary awards from Academy of Letters. He has been honored by Pride of Performance and Narayan Shyam Award. Pehli jaan paan mein kayam roo raman na ko roo reh ne nakka ke chil saan nakka ke chil kaan punu the paan sasri taan sura sasri taan sura
लीला लीलाइज आ सोमलाइज सजन वाजी दर न तो ता ता जी वाज है सै तो हमेशा रहंदी ऐ हाणे मां दावत दीनस मिस्टर इंदा हुसैनी के अचन ऐ जो पेपर कई मौजूदा दौर से सलाह
यानी शाह साईं के कलाम जो भारत के दौर सके हैं गांधा को लागा को या रिलेवेंस है उन बाबत बुधाना इन इसमें बुनियादी गाल यह ही आए तो शाह साईं वट जो राणे मुला रात नौ न्याप आयो हो वो सिंधी बोली में आयो हो ए पान भी सिंधी बोली में ही ऐसा तय पहुंचाए ए ये उन तदह कयो जने फारसी घोड़े चार चार थी जो तो इतने के लिए चेही सब जेह तो तो मथे मु जेके शेरी दो शेरी ताहते या दो बुधाया है उन्हें में शायरी सिंधी में किया बरोबर पर वो योग चलवा है साल की शेरी ताहते जो पूरो विच्छा इस्तेलाई माना में नियर दी विच्छी कड़ी जेका बिन्ही पासे जे कड़ी से सोख हो जले दिए पर लतीफ हो तू वो नीह जो नीह है सिंकत हो जी सोकरी कपे को सिंकत हो जी सोकरी कपे को है सगान को दाबो नीह अर्मी है जाहरा असान जो गांधा हो शाहरा इसा संदस कलाम जे करे जेको सिंधी बोली नहीं है एनन को शक ना है शाह जो रसालो सिंधी बोली जो अजीब तरीन दस्तावेज आए इन इसमें डॉक्टर गुरु कक्षाणी लिखे थे संदस तलफुज लाड़ी हो जो भिटे गुलड़ी वाले झूठ कलमी नुस्खन में तलफुज लाड़ी आए जो तो लाड़ ने पूछा हाँ हूँ अन्य तरी यो तलफुज कंदार चलता ए चौथों तो तलफुज असलो मुताबिक यो तलफुज लाड में अजीब आए खुसूस घरू समाज घरू समाज में बोली जो निजपण कायम रहे इनो बदार तलफुज कोथो काकर कोई बिछो वही बस हाँ यो तलफ की गाल गुरुपक्षी कही है वह मुहावरे या लहजे या बोलिए सचोड़ी है सच तो यो है शारदा इन गए इतने दोस्तियाँ लस्ती माना लुभी तोड़ी तो इस्तेलाई माना का तेजी है दस दौरे लोगों पत्तों पूछने वाले माना ना है इन्हें भी इन्हें बेहतर या सब ही पद है असाते माना हम जा दर हैरतन जे माना हम जा दर उपचुन का जी आखिरी पद अखर जी आई जुड़िया इन जो मफ़हूम गुरुपक्षाणी हिये तो करे वह जाए जिता सुखन या शब्द नो यानी खुदा ताला ए गुरुपक्षाणी या कैल माना आला तरीन माना है अखर की माहियत छाए वण के लोग बंद छो न हुजे पर उन जो असल त वरी उबिज आहे असल तो वही जो नंबर भी जाए जैसे शक्ति भी झले सकते अखर जो असल तो सूर है अखर उन सूर की लिखा की सूर आता है अखर जो मेड़ में लफ्ज जुड़ा लफ्ज जो मेड़ में बोली से गुरुपक्षाणी ने की ये भी अखर की माना सोतन शब्द करो खुदा ताला ताई पहुंचे इन्हें ध्यान असंजो इन लफ्ज जे इन सुर के इन माना के प्राचीनता कदामत का वे इन में एक सारूण ही वजन घुरा सिराज के भिट शाह के तकरीर कहते वो पेर में आखिरी भेद बिठो असि जी तरक्की पसंद हुई उन्होंने न घुराया अनासी लफ्ज की माना करे रहे सजने साने कई अनासी लफ्ज अनासी
वाधु नास माना बिना बिना नास से जेके को नास से हो नास माने छोंक के कर लेते हैं बिना नास से बिना नास से जे ई तरकीब घनी कोए छई बे न को त अन्या कोई कोई बात श्राद्ध चाहिए हो तो आया सिद्धिन के अना था ये बेनका सदी का हो इन्हें मांगे लफ्ज जे प्राचीन तारीख खबर बैठे खाते को मफतूम कौम के इन धिकार गुच्छा से सदी दिया है अरब गैर अरब के अज भी सदी दा है जिनकी लुगवी माना लुगवी इस्तलाही माना गुरबा है हाँ अचू बैत के पेरी कोथो कागर खोली वेठो वही मत अखर जो सुखन जो शब्द जो सुर जो मुल समुल लाखिणी लतीफ का सही का किताब कहे कम है उन्हें तो हड़ा संस्था है धर्म मजहब रिलीजन फलसफे साइंस सियासत इंसान के पले में छा पा है वेशा लीका रसुलता नाम साफी अनबराबरी असहत भूख उघार बीमारी दहशत गर्दी जंग यह छाल साइंस के दौर में यह सूरत हुई शाहजाही का ई आई सूरत आई अज भी आई सूरत आई नरगो असाजे सिंध में पाकिस्तान में पर सजी दुनिया लाखी लतीफ के असी पेंजी सतह ते बरत छो ता छके ताणे के पेंजे दायरे में खणी ता जो घड़ेल माना जे फ्रेम में खेस फितता कर जाती ग्रोही लबते लेटू था उन में जैसे कारज नो सरे तो दावाओं फतवाओं से लही था अच तो मूँ लतीफ के पी कर लतीफ के पी कर दुआं था भूल मुरादूँ था मंगन सुखाऊँ था सुखी वासुदा वासी भलाने में लतीफे कड़ो दो भलाने में आम मानू वेचारे जो कड़ो दो हाई आम मानू जो कड़ो दो आम मानू जो दुखियो भूखियो अंभो है उखारो आओ के ना है भोतारा वे सरदार वे पुलिस में वे सरकार वे कहमत वे हाई जो अन्नदाता है जो कपड़ा उपाय वो पान भूखे वे उभार तेली में जो दरवाजा उन्होंने बंद आए सेहत की सहूलत उन्होंने ना है वो कैसे दर्द आए मारोड़ा फकीर कहीं दर्द दीदा दाए शालती वजो इन्हनी सांकीर्ण मारोड़न का संग आए जो छिजन कार में ना है सनी श्री सुपियो मु मारो संसा मां समझा तो एनी वतन दोस्ती की सिद्ध सजी दुनिया की शायरी में जो जैसे मुंह पर जो मुंह मिली ये था मालूम सा सहा किसो शाह साईं हिक ही हो ए नास्त दैनीय खुदा पर पहले अनपढ़ के मुतासिर करे शाह साईं की अवामियत सुधरण वाली अवामियत ना है इन देश में शाह जो फकीर डॉक्टर इलियासिस की लिखे थे डॉक्टर इलियासिस की पान के शाह जो फकीर सदिवा को आवाज लगती किताब का पढ़ने के इक्की साल बुधाई हो तो वो जड़े सफर से वेद हो तो पान सा टे किताब अलामा अकबर जो दीवान गाल
इशार जो इशार आखिरी अठनि ॾहनि सालनि वारी आख़िरी उमिरि में इश्की साहब ॿुधायो त सिर्फ़ु ख़्याल तिबत पाण रखणी हूंदी इश्की साहब लिखे थो पोइ ये कलाम अहले अरफान के लिए नहीं है अहले अरफान के लिए ही नहीं है अवाम अवामी नास के लिए भी है जिनकी जबान और लहजे में और जिनकी ज़हनी इस्तेदाद के मुताबिक ये निकात बयान किए किए गए हैं वो फिलासफर और मुफक्किरीन को भी हैरत में डाल देते हैं असां सिंधियुनि जे रोज़ानी पूॼा पाठ ऐं इबादत जो जुज़ आहे जंहिंमें संदसि बैत पढ़िया वञनि था कीअं ही बैत जहिड़ो तुंहिंजो नाम वाजो रेखे रेखूणी तूं छपल तूं छा पुॼायो कहां तोखे मालूम छा साईं हर तौर में असांजे अवातनि लाइ वात सुवात जो सूम आहे अञा तूं आवाज़ वातां पासे वे सघे सोनी थी सुवात त मझां दिलि दॻ वई छा साईं जॾहिं सॼी सिंध ऐं मुंहिंजे भर पासे वारा इलाइक़ा जेकी कदीम सिंध जो हिसो हुआ भूमि सुजाण माण्हू आलम सवेर पंहिंजो अख़्तर दरगाही जॾहिं ॻाल्हायो जिते लतीफ़ साईं जे लाइ जिते लतीफ़ साईं मुफ़क़िर हो इनकलाबी जो हो ऐं उन खां अॻिते बाग़ी हो आशिक चयो इहे सभु शयूं हाणे इश्क इनकलाब आहे इश्क वतन दोस्ती बि आहे इश्क बराबरि बि आहे इश्क जमाव आहे इश्क कदम इश्क जेको ॻाल्हायो वियो हुते गम कुझु तसवुर जे लिहाज़ खां सुञाण मां यकीन लतीफ़ साईं पंहिंजे तौर जो तमामु हिकिड़ो हिकु गैरमामूली माण्हू जेके हरेश वासवाणी हिकिड़े हंधि लिखियो आहे त लतीफ़ तारीख़ जो हादसो कीअं सिंध में अची वियो कीअं सिंधी ॿोली खे मिली वियो आसपास वारा सॼी सिंध भूमी सुजाण माण्हुनि आलमनि में शाइरनि ऐं आम माण्हुनि सां मिली भिक्षा ते मुस्तक़िल तौरु रिहाइश इख़्तियार कई तॾहिं सॼी सिंध वटि अचणु वियो जॾहिं सिंध भूमी पाण भिक्षा ते वेठो त पोइ वरी सॼी सिंध वटि अचणु वियो ऐं इहो सिलसिलो वॾी बि जारी आहे छा साईं जो कमु कलाम तमसील दाइमियत जो अंसर रखंदड़ कलाम आहे ऐं अॼु ॾिसजो दिलि वांगुरु धड़कंदड़ ऐं ज़िंदगी वांगुरु जीअरो जाॻंदो आहे ज़िंदगी जंहिंजो न आत आहे न ज़िंदगी जेका असांखे हिकिड़ो भेरो ई मिले इन करे मुश्तरक आला तकदीब ज़िंदगी आहे पर उहा ई ज़िंदगी जेकॾहिं आज़ादु न आहे त हुनजो गुण कोन्ह इन करे आज़ादी ज़िंदगीअ खां बि आज़ादु छा साईं आज़ादु ज़िंदगीअ लाइ हुन में जाॻायो ऐं हुनखे मारण लाइ जाखोण ते आभार जी इन मारग में सिर्फ़ु घोरणो पए त पोइ अहिड़ो अहिड़ो मौत उन ज़िंदगीअ खां बि आला कंदो आहे छा साईं अवाम ताईं पंहिंजे नए मियाद पहुचाइण लाइ विच छा ते राग जो गाह कयो उन दौर में न त प्रिंट मीडिया हो न इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तॾहिं राग वसीले छा साईं पंहिंजो नओं मियाद अवाम ताईं पहुचायो जेको 300 सालनि खां वठी अॼु ताईं जारी आहे अॼु जॾहिं असीं सिंध जे गादी जे गादी जे गादी जे शहर
कराची में सराज इंस्टीट्यूट पारा लतीफ़ फेस्टिवल इंटरनेशनल लतीफ़ फेस्टिवल में शरीक आए उन शहर का रस्ता ग्रामी का आगे एक पारसी सिंधी जमशेद नसरवान की मेयरशिप में रोज सुबह सवेरे पानी से धोता वेंदा हुआ ऐं ग्रामी का पोइ उन ई रस्ता इंसानी रत से धोता विया इन उगरी ऐं नुगरी सूरत हासिल मूंखे शाह साईं जो सुर भातू यादि थो अचे अॼु बि अलामती तौर ते कलाकी जो कुम मौजूदु आहे त मांगर मछ पर अफ़सोस जो मोगड़ो न आहे पर लाठी में लथी वञो हिकु चिताब अॼु बि मौजूदु आहे जंहिंमें पाण असांखे हिन ख़तरे सां मुहारे अटकाइण जो ॾस ॾे थो ऐं जहिड़ो कर सोख जी इशारत बि ॾे थो जीअं झुगा पाई ढोल में ईअं न मरनि मछ जीअं झुगा पाई ढोल में ईअं न मरनि मछ सबर धार समुंड जा के राम रमियूं रछ हिन छाणू ऐं छछ ओड़ा अञा आता आहिनि But even then, I will fulfill my request. I will just recite 4 and 5 ways of the Latif again. So you have to bear with me, because it is my thirst. Chanakan chanayu mathayu mathan. Chanakan chanayu mathayu mathan. Jo var jude jin si to var sahi tan. पर हिते चवंदा चनन सां चङायूं इहे सभु होए चनन सां चङायूं इहे सभु होए तो जीअं करे न पोइ गुच्छनि सां ॻाल्हायूं पर ईअं ई ॿियो बि बिठो अथई बल्कि उन टी सिट वारे जेको मूंखे यादि आहे जो असां वेठा आहिनि जेकी रंग रह पई अथव मूंखे मूं पिणी ॿधी विधो ॿार में मूंखे मूं पिणियनि ॿधी विधो ॿार में And after 15 minutes break, there will be another session and Madam Aisha Siddiqa will be in that session and I believe Ms. Mr. Naveed Siraj is the moderator of that session and our guest will be Madam Aisha Siddiqa. So it's a break of 15 minutes. Thank you very much.